एक छोटी सी बिल्ली जो कभी हार नहीं मानी। एक छोटा सा काला बिल्ली सपने लेकर फैक्ट्री में आया। उसने मेहनत शुरू की, हर डोनट में अपना दिल लगाया। लेकिन एक गलती सब कुछ बिगाड़ देती है। बॉस का गुस्सा उसके हौसले तोड़ देता है। अकेला, भूखा और बिल्कुल टूट चुका था। लेकिन उसने हार नहीं मानी, छोटे छोटे पैसे जोड़ने लगा। अपनी मेहनत से एक नया मौका खरीदा। अब वो खुद अपने हाथों से डोनट्स बना रहा था। धीरे धीरे उसका छोटा सपना सच होने लगा। और एक दिन वो बन गया सक्सेसफुल सक्सेस।